नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन एक्सपीरियंस एक्सपो यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सभी हर्ट साउंड्स के बारे में। ये वीडियो क्विक रिवीजन पर्पस के लिए तैयार किया गया है। सो फ्रेंड्स, लेट्स बिगिन। हर्ट साउंड्स। हर्ट साउंड्स आर प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ हर्ट वॉल्स। हर्ट साउंड्स हर्ट के द्वारा प्रोड्यूस किए जाने वाले कुछ ऐसे साउंड्स होते हैं जो कि हर्ट वाल्व्स के क्लोज होने पर सुनाई देते हैं। वन कार्डियक साइकिल 4 हर्ट साउंड्स आर प्रेजेंट। एक कार्डियक साइकिल में कुल 4 साउंड प्रोड्यूस होते हैं। एक कार्डियक साइकिल की अवधि 0.08 सेकेंड होती है। स्टेथोस्कोप की सहायता से हम केवल 2 प्रकार के हर्ट साउंड्स को सुन सकते हैं। आइए चारों हर्ट साउंड्स के बारे में क्विक रिवीजन कर लेते हैं। फर्स्ट हर्ट साउंड, जिसे हम S1 साउंड के नाम से भी जानते हैं। फर्स्ट हर्ट साउंड को हम जब स्टेथोस्कोप से सुनते हैं तो लब जैसा साउंड सुनाई देता है। S1 साउंड एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स के क्लोज होने के कारण उत्पन्न होने वाला साउंड है। हर्ट में 2 तरह के एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व पाए जाते हैं। पहला है बाइकस्पिड वाल्व, जिसे हम मिट्रल वाल्व भी कहते हैं। इसकी लोकेशन लेफ्ट फोर्थ रिब के नीचे होती है। सेकंड टाइप का एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व है जिसे हम ट्राइकस्पिड वाल्व के नाम से जानते हैं, जिसकी लोकेशन राइट फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में होती है। नेक्स्ट, सेकंड हर्ट साउंड, इसे हम S2 साउंड के नाम से भी जानते हैं। इस साउंड को सुनने पर डब जैसी आवाज सुनाई देती है। सेकंड हर्ट साउंड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एरोटिक एंड पल्मोनरी वाल्व। सेकंड हर्ट साउंड एरोटिक और पल्मोनरी वाल्व के क्लोज होने के कारण उत्पन्न होने वाला साउंड है। एरोटिक वाल्व थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस एट स्टर्नम पाए जाते हैं। पल्मोनरी वाल्व्स लेफ्ट साइड में बिलो द थर्ड रिब प्रेजेंट होते हैं। थर्ड हर्ट साउंड, जिसे S3 साउंड के नाम से या वेंट्रिकुलर गैलप के नाम से भी जानते हैं। थर्ड हर्ट साउंड ड्यू टू ब्लड रशिंग वाइल फिलिंग अप वेंट्रिकल्स। जब हार्ट के वेंट्रिकल्स में ब्लड भरता है तो ब्लड के भरने के कारण उनके रशिंग या वहाँ पहुँचने के कारण जो साउंड उत्पन्न होते हैं उसे थर्ड हार्ट साउंड कहते हैं। लास्ट हार्ट साउंड, फोर्थ हार्ट साउंड, जिसे S4 साउंड या एट्रियल गैलोप के नाम से भी जानते हैं, प्रोड्यूस ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल। यह साउंड एट्रियल सिस्टोल या हार्ट के एट्रिया पार्ट में जब संकुचन होता है उस दौरान उत्पन्न होने वाला साउंड है। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग दिस कंप्लीट वीडियो। ऑल द बेस्ट।